because everything situation, all situations very nice, and all Vaishnava and Vaishnavi, so many devotees come, and very nicely going on. Parikrama way, anywhere, in Vas Parikrama, outside, so anywhere, no any difficulty, no any problem come, no disturbance, no any kind. Everything good situations. And our cookman, Pradyumna Prabhu, Pradyumna Babaji Maharaj, and they cook prasadam nicely. Here, we make one chula for separate cooking for some Western prasadam. But no need, Pradyumna Prabhu, I cook. So no need to separate prasadam. I am cooking everyone like that. No any problem. So, I see, so I have seen, oh, very nice, everyone happy, and no any complaint, without complaint about them going on, very nice. Also, our subject in Vrindavan, every day in night time we have one subject, Vrindavan me Mahaprabhu. Vrindavan e Mahaprabhu. Vrindavan is Radhika's place. And Radhika's heart in Vrindavan. Sri Krishna came from Guru Vrindavan. Sri Krishna came from Guru Vrindavan. And he requested to Radharani, so Radha, you must come. In this way Radharani came. And Sri Krishna tasted Radhika's mood. Prem, Sneha, Maan, Pranay, Raj, Anurag, Bhav, Mohava. In Rasleela, so Sri Krishna tasted Mohava mood. Prem, Vaichitya mood. So many, many moods. Every mood have Radhika. All Radhika's mood. But Sri Krishna always tested. So in Vrajabhu, there are Vatsala Ras, Vatsala Phal Leela manifest there. Sri Krishna tested all Vatsala mood. There are Mata Yashoda, Raini Mata, and all other mothers tested. After then, when Sri Krishna came, in Vrindavan, Shakatikara, Shaktikara, 3 years, 4 months, after that Sri Krishna came in Vrindavan, he played, he took all cups and all pens. Vrajagopis came in Jamunapuri, Jamuna bank, all kunjis, big flowers, they made garlands. Good to Sri Krishna, devoted to Sri Krishna. And Vrindadevi brought so many fruits, and any kind of foods, so everything, Radharani sat to Sri Krishna. When they are small, that time they played with Sri Krishna. Sri Krishna played fruit, always sing, always his song, Radhe, Radhe, Radhe. Yogi, Radha ji ka naam, हमेशा वंशी में गान करते रहे. राधा जी के अनुराग को उन्होंने ग्रहण किया. राधा जी का अनुराग प्रेम बढ़ता चला गया. राधा जी कहती है, मैं ये नहीं जानती कृष्ण क्यों बार बार राधे राधे कहकर के पुकारते. धीरे धीरे मन के चित्त मन को चुराते गए. इसी तरह से भगवान श्री कृष्ण जो ब्रजविलासी है, वे ब्रजविलासी बनकर के गोपियों के चित्त मन को चुराते हुए उनके साथ लीला विनोद करते रहे. इसी वृंदावन में वन विहार, जल क्रीड़ा, जमुना में जल विहार, मधुपान, हिंदू झूला खेला, रास विहार, इस सब कुछ हुआ.
Gopiyoka, प्रेम स्नेह मान प्रलय राज अनुराग इस तरह से बढ़ता चला गया। भाव और महाभाव की स्थिति, उस महाभाव को देख करके और इस वृंदावन के जावतीय वृक्ष लताएं पशु पक्षी सभी महाभाव में परिपूर्ण ये देख रहे कृष्ण बड़े आनंदित थे, इसलिए उनके साथ लीलाएं रची। उस लीला को रास लीला कही जाती है। गोपियों के उन भावों का उन्होंने आस्वादन किया जो कि छोटे छोटे बालक बालिका उस समय उनके अंदर कोई ऐसे पुरुष का जो मिलन जनित भाव ये समझते यहाँ नहीं है। यहाँ तो रास विहार गोपियों के भाव रस का आस्वादन किया। कितना कितना भाव, जहां सात्विक संचारी अनुभाव 33 प्रकार के संचारी भाव, 21 प्रकार के अनुभाव, 8 प्रकार के सात्विक भाव, 20 प्रकार के भाव के आभूषण, इन सब को उन्होंने आस्वादन किया। गोपियों के चमत्कारपूर्ण भाव प्रकाशित हुए। राधा जी के इन भावों को देखकर भगवान ने रास रचाया और उस रास के माध्यम से गोपियों को उन भावों के द्वारा परिपूर्ण किया, राधा जी का अनुबंध करवाया। ऐसे कोई भी चीज नहीं बचा जो राधा जी के भाव के द्वारा विवाहित नहीं हुई। ब्रज गोपियों को राधा जी के प्रेम में सराबोर करा कर सब उनके साथ रास विहार किया, उनका प्रेम आस्वादन किया। ऐसी जो प्रजा को किया, ऐसे जो श्री कृष्ण है और राधा रानी है, उस राधा जी के भाव को महाप्रभु जी ने ग्रहण किया। इन भावों का आस्वादन करते रहे और यहाँ पर महाप्रभु उस राधा भाव विवाहित तनु जो राधा जी के महाभाव रस का निरंतर आस्वादन करते रहते, विप्रगर्भवरस की मूर्ति है महाप्रभु स्वयं ब्रज विलास से श्री कृष्ण पहले दोनों स्वरूप एकात्मा होकर के एकात्मा बने हुए थे, फिर वही दो स्वरूप बोलते हैं क्या इंग्लिश में, तो वही दो स्वरूप एक बन गए और एक स्वरूप लीला रस आस्वादित भरे द्वी रूप। लीला रस आस्वादन करने के लिए राधा कृष्ण दो स्वरूप बने, इसलिए ब्रज में लीलाएं की, उन लीलाओं के द्वारा राधा जी के प्रेम की चमत्कारिता प्रकाशित हुई और वो प्रेम चमत्कारिता बढ़ते बढ़ते चरम सीमा को पहुंच गई। जो कि श्री उज्जैन मणि में श्री रूप गोस्वामी बात वर्णन करते हैं, व्यतीत भावना वर्धमो जस चमत्कार भार हृदय सत्य जले वारम सदते सरसो मद, कि भावना का पात अतिक्रम करके, इस चिंत भावना का पात अतिक्रम करते हुए जो मन बुद्धि इंद्रिया ये सबसे अधिक क्रोध करके जो भाव रखते हैं, राधा जी कौन से राज्य में अवस्थान कर रही है, भाव राज्य में, और उन राधा जी के भावों की चमत्कारिता यही है वृंदावन। वृंदावन कोई धूल मिट्टी नहीं है, ये कूड़ा करकट नहीं है जिसमें हम घूम रहे हैं, ये तो ऊपर का बहुत ही असल वृंदावन तो वही है कि राधा जी का भाव राज्य क्या है। हमारे गुरुवर्ग गुरुस्वामियों ने उन भावों का कैसे आस्वादन किया, कैसे प्रकाश किए, उनके वाणी में लेखनी में ये सभी प्रकाशित हुआ है, वही देखने का चीज है। ब्रजमंडल परिक्रमा करने का उद्देश्य कि राधा जी के एक भाव है, इन भावों का छीटा फूटा कण
पाने के लिए लोग लालच जग जाए इस जन्म में और उनके प्रति हम प्रयासी हो। महाप्रभु जी ने जिस भाव का आस्वादन किया उसमें हमारी बुद्धि का प्रवेश हो। आज दोपहर को मेरे घर में और काम तो भूल गया, कोई भक्तों ने सब लोग मिलकर बोल रहे थे, बोले अब तो यहाँ पर कर लिया, अब गोवर्धन में जाकर के क्या सब्जेक्ट बनाओगे, उससे पूछने लगे वहां क्या सब्जेक्ट होगा। मैंने कहा आप लोग बताइए क्या करना चाहिए, बोले सुबह तो अब तो दामोदर के एक श्लोक बच गए वहां हो जाएंगे, इसके बाद में बोले भजन रहस्य करेंगे सुबह को, अच्छा भजन रहस्य की कुछ बातें सुनाई जाएगी। तो और बोले शाम को क्या होगा, शाम को आश्रम वाला जी बोल के गए उन्हें, अरे तैयार रखना गंभीरा में महाप्रभु मुझे सुनाना पड़ेगा पांच मिनट में। अब तो मेरे भी अंदर मेरे अंदर भी दबदबी लग गई, गंभीरा में महाप्रभु। अब मैंने सोचा कि चलो वहां जाकर के गंभीरा में महाप्रभु बोले सभी भक्तजन हम सबसे सुनते रहेंगे। प्रलंब भाव की मूर्ति में और जो ब्रज के जो भाव है कैसे प्रकाशित हुआ है, और महाप्रभु जी ने राधा जी के भाव का कैसे आस्वादन किया, बोले राधिकार भाव यही थे उद्धव दर्शन तो इसे महाप्रभु हर रात्रि दिने महाप्रभु भाव सेम सेम। इसलिए गौर लीला और ब्रज लीला दोनों को सेम सेम करके दिखाया गया, और उसमें नवमान वृंदावन में राधा जी के भावों की चमत्कारिता का जो आस्वादन किया वो क्या है। इन सभी बातों पर हम लोग प्रकाश करेंगे। आज हमारे वैष्णव का कुछ तो बोले कुछ सुनाइए। वृंदावन में तो आज गए थे परिक्रमा में, कुछ बातें हुई है और कुछ बोलना चाहे बोले हैं? क्या बोले एकादशी की और भी बोले महाराज। अरे श्रीधर महाराज जी कहा है, पीछे बैठने से क्या काम होगा, भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज वेदांत महाराज गिरिराजन महाराज एकादशी कब आती है, राधा जी ने कहा देखो महीने में तो एकादशी,
एक शुक्ल पक्ष में आते हैं, कृष्ण पक्ष में आते हैं। तो राधा से पूछा गया कि क्या दोनों में से बड़ी एकादशी कौन सी होती? तो कहा कि दोनों एकादशी में दोनों एकादशी समान है। तो राधा जी ने उदाहरण दिया, जैसे काली गाय होती है, तो काली गाय का दूध भी सफेद होता है और सफेद गाय का दूध भी सफेद होता है। उसी तरह शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष में जो दोनों एकादशी आती है, दोनों का वैसे तो काली गाय का दूध और काली गाय का गोमूत्र आयुर्वेद के हिसाब से उसका बहुत प्रभाव है, फिर भी दोनों का रंग तो सफेद ही होता है। काली गाय के वैसे बहुत फायदे हैं, फिर भी तो राधा जी ने ऐसा जवाब दिया। तो दोनों एकादशी जो है, अभी आप देखेंगे कि भगवान श्री कृष्ण जो थे द्वारका में उन्होंने 16,108 रानी के साथ में शादी किया और प्रत्येक रानी से उनके 10-10 बच्चे हुए, 10 बच्चे, 10 लड़के और एक लड़की हर रानी से। अब इसका क्या कारण है? क्योंकि सर्वप्रथम बात है कि भगवान ने दिखा दिया कि मैं सबसे समान भाव से व्यवहार करता हूँ सभी रानी के साथ, किसी रानी को ईर्ष्या नहीं हो सकती, मुझे भी 11 बच्चे, उसको भी 11 बच्चे, सभी को 11 बच्चे। और दूसरा कारण यह है कि भगवान को एकादशी बड़ी प्रिय है, 11 नंबर भगवान को बड़ा प्रिय है, तो भगवान ने सबको 11 ही बच्चे दिए, इसका भी एक कारण है। तो एकादशी दिन पर तो 11वां दिन रहता है, मगर आजकल भारत में बड़ी समस्या हो रही है कि जो कैलेंडर फॉलो करते हैं लोग वो स्मार्ट कैलेंडर होता है और उस दिन एकादशी करने से अनर्थ हो सकता है। ठीक है, जैसे आपको महाभारत की कथा मालूम है कि महाभारत में धृतराष्ट्र और गांधार के 100 पुत्र थे, तो जो 100 पुत्र थे युद्ध में सभी मारे गए, तो प्रश्न पूछा गया कि गांधारी के ऊपर इतनी विपत्ति क्यों आई कि किसी स्त्री के सभी पुत्र यदि मर जाए तो उसके समान कोई दुखी नहीं हो सकता। तो जब इसका कारण पूछा गया तो महर्षि वेदव्यास ने कहा कि गांधारी तुमने गलत दिन में एकादशी किया, तुमने विद्या एकादशी किया था, शुद्धा एकादशी नहीं किया। तो विद्या एकादशी करना उसके कारण बड़ा पाप चढ़ता है, इसलिए एकादशी शुद्धा होनी चाहिए, प्योर एकादशी। जैसे हमारी वेबसाइट है प्योर भक्ति, एकादशी भी प्योर होनी चाहिए। अभी पूर्व विद्या एकादशी क्या होती है? जब एकादशी को दशमी का स्पर्श हो जाता है तो एकादशी उसको पूर्व विद्या एकादशी है, मगर यदि एकादशी पूरे दिन पर है और अंतिम छोर में द्वादशी आ जाए और कभी कभी ऐसा हो जाता है कि त्रयोदशी भी आ जाए, एक ही दिन में एकादशी द्वादशी और त्रयोदशी तीनों का मिलन हो जाए, तो भी गंगा जमुना सरस्वती के समान वो पवित्र है। इसलिए उत्तर विद्या एकादशी कोई समस्या नहीं है, पर पूर्व विद्या एकादशी जिस एकादशी के शुरू में दशमी का स्पर्श है उसको त्याग कर देना चाहिए। मध्वाचार्य उदाहरण देते हैं, मध्वाचार्य जी ने कहा है कि एकादशी कौन से दिन करनी चाहिए? दशमी का स्पर्श है तो एकादशी नहीं करनी चाहिए, फिर उसके दूसरे दिन महाद्वादशी का व्रत किया जा सकता है एकादशी की जगह। और तो हम कहेंगे कि वो तो पूर्व विद्या एकादशी है, तो वो तो एकादशी है, हाँ एकादशी तो है, मगर जैसे चमड़े के पात्र में पंचामृत रख दिया जाए तो कोई पान नहीं कर सकता, कि चमड़े का पात्र अशुभ, चमड़े का पात्र को अशुद्ध कहा गया, इसलिए अशुद्ध चमड़े के पात्र में पंचामृत रहेगा या पंचगव्य में रख दिया जाए तो पंचगव्य तो स्वाभाविक रूप से पवित्र होता है, मगर चमड़े के पात्र में रखने से वो अपवित्र हो जाता है, इसलिए पूर्व विद्या एकादशी नहीं करनी चाहिए। तो एकादशी के बहुत सारे कारण है। दूसरा एकादशी का कारण है कि हमारे शरीर में 90% पानी है। अभी आपको मालूम है कि जहां भी पानी होता है उसके ऊपर चंद्रमा का बड़ा असर रहता है, जब पूर्णिमा आती है, अमावस्या आती है,
तो चंद्रमा के कारण ज्वार भाटा बड़ी बड़ी लहरें आती है समुद्र में। अभी जैसे लैटिन भाषा में चंद्रमा को लूना कहा जाता है और अमावस्या पूर्णिमा को जिनका मन थोड़ा कमजोर होता है उनके मन में थोड़ी उछल कूद होती है, मन से चंद्रमा जाता, भगवान के मन से चंद्रमा की उत्पत्ति है, इसलिए मन की अधिष्ठात्र देवता चंद्रमा है। और जो लोग कमजोर होते हैं और विशेष करके जो लोग एकादशी नहीं करते हैं, एकादशी के दिन हम अन्न को स्वीकार नहीं करते, एकादशी के बारे में कहा है शास्त्र में कि पंचकृत्यानि वर्जय, पांच प्रकार के अनाज त्याग कर देना चाहिए, जैसे चावल है, गेहूं है, दाल है, रागी है, रागी इसको त्याग मड़ुआ कहते हैं, मड़ुआ दाल बनकर सब्जी के बीच ये सब एकादशी के दिन स्वीकार नहीं। यदि हम एकादशी के दिन अन्न खाएंगे या चावल खाएंगे तो क्या हो जाएगा कि चावल स्पंज जैसा बन जाता है, पानी को सोख के रखता है और शरीर में पानी की मात्रा बढ़ जाती है और फिर अमावस्या पूर्णिमा के दिन हमारा मन उथल पुथल हो जाए। जैसे इंग्लिश भाषा में कहते हैं कि लुनेटिक, तो लुनेटिक शब्द जो है ये लूना शब्द से आया है। इसलिए एकादशी का व्रत करने से हमारे कर्नाटक में डॉक्टर है, बंगाली डॉक्टर रहते कर्नाटक, तो उन्होंने अपने मुसलमान पेशेंट को भी कहा है यदि आपको जॉइंट पेन है, आर्थराइटिस है, रूमेटिज्म है, आप एकादशी व्रत करो। एकादशी व्रत करने से जॉइंट पेन कम हो जाता है, इसको बहुत लोगों को इसका अनुभव है। तो इसी तरह एकादशी दूसरा फायदा यह है कि पूरे विश्व में अनाज की समस्या है, बहुत सारे लोग भूखे सोते हैं, यदि सभी दुनिया भर के लोग एकादशी करने लग जाएंगे तो ये अनाज की समस्या कम हो जाएगी, ये एकादशी का साधारण फायदा है। पर एकादशी का मुख्य फायदा यह है कि एकादशी जो है इसको हरिवासर कहा जाता है। गुरु जी कहते हैं कि कोई भी दिन जो है अन्य किसी भी दिन को हरिवासर नहीं कहा गया, हरि का दिन नहीं कहा गया, इसको माधव तिथि कहा गया। भक्ति रोड ठाकुर ने कहा है कि माधव तिथि भक्ति जननी जतने पालन कर, ये जो माधव तिथि है इसको बड़े यत्न के साथ में इसका पालन करना चाहिए। यहां तक कि कृष्ण जन्माष्टमी को भी माधव तिथि नहीं कहा गया, कृष्ण उस दिन पैदा हुए। हाँ, कई कई शास्त्रों में लिखा है कि राधा अष्टमी का व्रत पालन करने से 1000 एकादशी का फल मिलता है, ऐसा शास्त्र में उल्लेख आता है, फिर भी राधा अष्टमी को भी हरिवासर नहीं कहा। तो हरिवासर तो सिर्फ एकादशी है और एकादशी के दिन उपवास करना चाहिए। इसका उदाहरण दिया गया कि अम्बरीश महाराज, तो अम्बरीश महाराज जो है एकादशी का व्रत रखते और निराहार निरंबू व्रत, पानी भी नहीं पिएंगे और कुछ अनाज व्रत तो बहुत दूर की बात रहेंगे, और एकादशी के दिन अनुकल्प लेते, एकादशी के दिन जो फलाहार होता है या फिर एकादशी के दिन अन्य अन्य सूखे मेवे हैं, दूध है, दही है, इन चीज को जो लिया जाता है, आलू है, कोहरा है, काशी फल, ये ठाकुर जी को भोग लग के जो प्रसाद पाते उसको अनुकल्प कहा जाता है। यदि कोई निर्जल एकादशी नहीं कर सकता है तो वो अनुकल्प स्वीकार करके एकादशी के व्रत का पालन कर सकता है। तो इसलिए ये जो एकादशी का व्रत है ये बहुत फायदे का। तो हमारे जो अम्बरीश महाराज थे, आपको मालूम है कि अम्बरीश महाराज जो मथुरा में भजन करते, उनकी राजधानी कहीं और थी, मगर मथुरा में भगवान का नित्य वास है, इसलिए मथुरा में ही भक्ति के 9 अंगों का पालन करते थे। सभी 9 अंगों का पालन यदि किसी ने किया तो अम्बरीश महाराज जी ने किया। अम्बरीश महाराज एक दिन एकादशी का व्रत पालन किया तो दुर्वासा मुनि वहां है, और एकादशी की दूसरी बात यह है कि एकादशी का जो व्रत है उसका पारण समय पे करना चाहिए। समझो आपने निर्जल व्रत रखा है तो
आप भगवान का चरणामृत का एक बिंदु पान करके एकादशी का व्रत का पालन कर सकते हैं। और यदि आप कोई अन्य अनुकल्प लिया है एकादशी के दिन, तो फिर द्वादशी के दिन सूर्योदय के बाद आपको कोई भगवान का महाप्रसाद या जगन्नाथ जी का सुखा महाप्रसाद देके आप एकादशी का व्रत पारण कर सकते हैं। अभी पारण यदि समय पर नहीं किया जाए तो एकादशी का फल नहीं है, इसलिए पारण भी समय पे हो इसका ध्यान रखें। तो अम्बरीश महाराज जब पारण करने वाले थे तो दुर्वासा मुनि वहां, और दुर्वासा मुनि ने कहा कि मैं अभी स्नान आने तक के आता हूं और आप मेरा इंतजार करें। ऐसा कहके जब वो जमुना में नहाने चले गए तो अम्बरीश महाराज ने इंतजार किया, और उसके बाद में जब पारण का समय बीती जा रहा था उस दिन पारण का समय बड़ा कम था, तो उन्होंने पुरोहित से पूछा कि मैं क्या करूं। तो पुरोहित ने कहा कि देखो, यदि आप एकादशी का पारण समय पे नहीं करोगे तो आप एकादशी व्रत का फल नहीं मिलेगा और आपकी भक्ति जो है नष्ट होगी, और यदि आप पारण कर लेते हो तो आपने तो निर्जल व्रत रखा है, तो भगवान का चरणामृत पान करने से ये जो एकादशी को आप पारण कर सकते, और भगवान का चरणामृत लेना कुछ खाने बराबर है नहीं खाने बराबर है। इसलिए अम्बरीश महाराज ने दुर्वासा मुनि का सम्मान रखते हुए एक बूंद चरणामृत का पान किया। अब ये दुर्वासा मुनि अंतर्यामी है, सर्वज्ञ है, वो सब जानते हैं कि क्या किया है अम्बरीश महाराज वहां आके उपाविष्ट, और उन्होंने कहा कि अम्बरीश तूने मेरी अवज्ञा की है, अतिथि देव हो, अतिथि तो भगवान के समान समझा जाता है, तूने मेरी अवहेलना करते हुए तूने चरणामृत का पान किया, इसलिए मैं तुझे नष्ट कर दूंगा, और अपनी जटा से कुछ केशों को खींचकर जमीन पर उसको पटक दिया। उससे कृत्या नाम के एक राक्षसी प्रकट हो गई, और ये कृत्या नाम के राक्षसी ज्वाला के राक्षसी अम्बरीश महाराज का ग्रास करने के लिए खाने के लिए आगे बढ़े, मगर भगवान के भक्त जो रहते हैं वो कोई भी चीज से अपने मृत्यु से भी डरते नहीं है। इसलिए अम्बरीश महाराज जी ने अपनी बचाव का कोई भी साधन अपनाया नहीं। अम्बरीश महाराज इतने शक्तिशाली थे कि अपने श्राप से उस राक्षसी को जला सकते थे, मगर उन्होंने भगवान के ऊपर विश्वास रखते हुए कुछ भी एक्शन नहीं किया। उसी समय भगवान का जो सुदर्शन चक्र है, भगवान के हाथ में जो सुदर्शन चक्र होता है ये भगवान का अस्त्र है, मगर ये अस्त्र भगवान ने अपने भक्तों के रक्षा के लिए भगवान के भक्तों ने जी सिक्योरिटी देनी थी। जैसे आजकल पॉलिटिशियंस को जी सिक्योरिटी देनी, एक्स सिक्योरिटी, वाई सिक्योरिटी, जी सिक्योरिटी, तो ये टॉप सिक्योरिटी देने के लिए ये भगवान के भक्त के पास से रखते हैं। अस्त्र तो भगवान का है, मगर भगवान ने भक्तों के सेवा के लिए इसको अपॉइंट कर दिया। अम्बरीश महाराज के ऊपर संकट आते हुए देखते हुए सुदर्शन चक्र ने उस कृत्या राक्षसी का शिरच्छेद कर दिया, और उसके बाद में देखा कि ये कृत्या राक्षसी का मूल कारण तो दुर्वासा ऋषि, दुर्वासा ऋषि का पीछा करना आरंभ कर दिया। त्राही त्राही करके दुर्वासा ब्रह्मा जी के पास में गए। ब्रह्मा जी ने कहा कि मैं तुम्हारी रक्षा नहीं कर सकता, अस्त्र तो नारायण का है। त्राही त्राही करके कैलाश में पहुंचे, कैलाश में शंकर जी से कहा, हे शंकर जी, मैं तो आपका एक स्वरूप, मैं आपका ही एक अंश हूं, क्या आप मेरी रक्षा नहीं कर सकते। शंकर जी ने कहा तो अस्त्र तो नारायण का है, नारायण ही शायद आपकी रक्षा कर पाए। अम्बरीश अभी दुर्वासा मुनि को पीछे से सुदर्शन चक्र जला रहा, इसलिए बड़ी पीड़ा हो रही थी। नारायण के पास में पहुंचे, नारायण को कहा मेरी रक्षा करो। नारायण ने कहा कि देखो, अस्त्र तो मेरा है पर भक्तों के रक्षा के लिए नियुक्त किया गया है, और दूसरी बात यह है कि इसने मेरे भक्त के चरण में अपराध किया है और पैर में कांटा फूटता है तो उस सर से बाहर नहीं आए, पैर का कांटा पैर से ही बाहर आए, जहां आप जमीन से फिसल जाओगे वही जमीन का आलंबन करके आश्रय लेकर उठना पड़ेगा, कहीं और की जमीन का आप आश्रय नहीं ले सकते। जिस भक्त के प्रति अपराध किया है
उसी भक्त की क्षमा याचना करना पड़ेगा तो मैं आपको क्षमा हो सकती। तो उन्होंने कहा कि क्यों, अम्बरीश महाराज ने भी तो कुछ गलती की थी, उन्होंने तो मेरे आने के पहले चरणामृत पान करके पारण कर लिया, मेरा आदर किया। तो भगवान ने कहा कि यह सब सुनने के लिए मेरे पास में समय नहीं है, आप जाओ और अम्बरीश महाराज से बात करो। और अम्बरीश महाराज के पास में एक क्षण में वहां पहुंच गए दुर्वासा मुनि, इतने बड़े अष्टांग योगी ब्रह्मा कहां कहां नहीं पहुंच सकते एक क्षण के अंदर में, सत्य लोग कैलाश लोग और नारायण के लोग में भी चले जा सकते, मगर सुदर्शन चक्र को रोक नहीं सकते। आके अम्बरीश महाराज के चरण पकड़ लिए, अम्बरीश महाराज ने उनको प्रेम से उठाया और सुदर्शन चक्र को प्रार्थना किया, यदि मैंने कुछ नारायण की भक्ति की है तो इन दुर्वासा मुनि की रक्षा हो जाए। उसी समय सुदर्शन चक्र वहां से चला गया। तब दुर्वासा मुनि को पता चल गया कि अम्बरीश महाराज एकादशी का व्रत करने से उनमें इतनी भक्ति की शक्ति आई। अब यहां प्रश्न उठता है कि क्या सुदर्शन चक्र दुर्वासा मुनि को पकड़ नहीं सकता, जरूर पकड़ सकता, मगर दुर्वासा मुनि भी कोई साधारण नहीं है, शंकर जी का ही एक अंश है। और आपको मालूम है कि सभी वैष्णव में सर्वश्रेष्ठ वैष्णव तो शंकर है। तो इस जगत में अम्बरीश महाराज का चरित्र प्रकाशित करने के लिए, उनके भक्ति का श्रेष्ठत्व प्रकाशित करने के लिए और साथ साथ एकादशी व्रत का महिमा प्रकाशित करने के लिए उन्होंने दुर्वासा मुनि जी ने लीला रची। और उसके बाद में सभी जो है एकादशी का प्रचार होने लगा, इसलिए भागवत में एकादशी व्रत का महत्व बताया गया। इसलिए भागवत भी हमने ऐसे वैष्णव से श्रवण करना चाहिए जो वैष्णव एकादशी व्रत का पालन करे। और यदि कोई भागवत का प्रवक्ता कहता है कि अम्बरीश महाराज का उपाख्यान बड़ी सभा में बोल दिया और उसका संस्कार चैनल पर सीधा प्रसारण भी हो गया, मगर जब भागवत कथा करके अम्बरीश उपाख्यान करके जब घर लौटता है तो पत्नी कहते कि आज एकादशी है, आज तो उबला हुआ आलू मिलेगा, तो बता पटाक से माल हुआ जलेबी कचौड़ी बना, ये लोगों के बोलने की चीज है, पालन करने की चीज नहीं है, और यदि नहीं करोगे तो मैं तुम्हें डंडे से पिटाई करूंगा। तो ऐसे भागवत प्रवक्ताओं के मुख से अम्बरीश उपाख्यान सुनने से हृदय का परिवर्तन नहीं होगा। इसलिए एकादशी का जो व्रत है ऐसे ही व्यक्ति बता सकते जो पालन करते, क्योंकि जो व्यक्ति नियमों का पालन नहीं करता है वो व्यक्ति उपदेश नहीं दे सकता। सबसे पहले खुद आचार करना चाहिए, उसके बाद में प्रचार करना चाहिए। जो सिर्फ प्रचार करते हैं और आचार नहीं करते वो लोग कर्मकांडी कर्मयोगी। इसलिए एक छोटा उदाहरण बताकर मैं मेरा वक्तव्य को विराम देना चाहता हूं। एक डेंटिस्ट दांत का डॉक्टर, उसके पास में एक माँ अपने छोटे बच्चे को लेकर गई और कहा कि मेरा बेटा जो है बहुत सारे चॉकलेट टॉफी खाता है, इसके कारण उसके दांत सड़ रहे हैं, बस मीठी चीजें खाता है, यानी उसको बताइए कि ये मीठी चीजें नहीं खाना। तो डॉक्टर ने कहा मैं इसको अभी नहीं कह सकता, इस बेटे को आप अपने बेटे को एक महीने के बाद में मेरे पास में लेके आइए। तो माँ उस डेंटिस्ट के पास में बच्चे को एक महीने के बाद में लेके आई। तब डॉक्टर ने कहा देखो बेटे ज्यादा मीठा खाओगे ना तो दांत सड़ जाएंगे, ये जो प्रोसेस शुगर होता है रिफाइंड शुगर वो दांत के लिए बहुत घातक होता है। बस बच्चे ने मीठी टॉफी वॉफी खाना बंद कर दिया। तो माँ ने कहा कि आप एक महीना पहले इस बच्चे को उपदेश दे सकते थे, तो आपने उसको एक महीना पहले चॉकलेट टॉफी खाने से रोका क्यों नहीं। तो डॉक्टर ने डेंटिस्ट ने कहा कि एक महीने पहले मैं भी बहुत सारी टॉफी और चॉकलेट खाता था, मगर एक महीने से बंद कर दिया टॉफी चॉकलेट खाना, अभी मैंने जो बोला उसका उसके ऊपर बहुत अच्छा असर हुआ, पहले नहीं बोला तो असर नहीं होता। इसलिए आचार्य जो है खुद आचरण करेगा और तभी प्रचार कर सकता। तो एकादशी व्रत की जय, माधव जी की जय, पांचावृत गुरु वैश्य कृपा सिंह। तस्मै श्री गुरवे नमः।
गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय स्तदालय कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वल्लभ गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। कि हम लोग यहाँ पर वृंदावन में आए और वृंदावन धाम में सर्वत्र परिभ्रमण किया, दर्शन किया और हमारे पंडाजी श्री नीलमणि श्री नीलमणि पंडा जी ने और उनके सुपुत्र कन्हैया श्री कन्हैया और जो कि नीलमणि पंडा जी तो अभी वृद्ध हो गए हैं, बहुत जगह वृद्ध हैं, पर गुरु जी से बहुत प्रेम रहा और हम लोगों के वृंदावन के तीर्थ पुरोहित थे जो हम लोग इनके गाइडेंस में ही हम लोग सर्वत्र भ्रमण किए, क्योंकि सर्वत्र पंडों की आवश्यकता होती है। बिना पंडा जी के तीर्थ पुरोहित के दर्शन करने में विघ्न भी होता है, बहुत सारी बातें हैं। तो गुरु जी ने ये मान्यता दी है और हम लोग उस परंपरा से ही हम देखते आए हैं। श्री प्रभुपाद जी के समय से ही ये चलता आया कि आज भी हम लोग समस्त जातियों की ओर से भक्तों की ओर से हम पंडा जी को यथासाध्य जो संभव हो पुष्प चंदन के रूप में ही उनको अभिनंदन करते हैं। और ये हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। मैं सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद पद्म मिथिला प्रविष्णु विष्णुपाद अष्टोदर्शत श्री श्री श्रीमद्भक्ति श्री रूप सिद्धांति गोस्वामी महाराज को चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करना। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्म मिथिला प्रविष्णु विष्णुपाद अष्टोदर्शत श्री श्री श्रीमद्भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज को चरण शरण में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करना। उपस्थित वैष्णव वैष्णवी सभी चरण में यथायोग्य प्रणाम करना। आज ये एकादशी तिथि है, अभी श्री विष्णु देवव्रत महाराज के कुमार बिंद से ये एकादशी व्रत की महिमा को हम श्रवण कर रहे थे। कभी ये एकादशी तिथि कहते 15 दिनों में एक बार ये एकादशी तिथि आती है। श्री गुरुदेव का टेप रिकॉर्ड भी है। गुरुदेव एक बार बता रहे थे कि हमारे भक्ति जगत में हम जो कुछ करते थे वह हमारे ऋषि मुनियों ने जो जो शास्त्र में विधान दिया है कि ये सब के सब साइंस है। ऐसे नहीं, साधारण लोग का भावना है अरे ये भक्ति तो एक मन की केवल एक भावनात्मक है, इसमें थोड़ी कुछ रखा हुआ है। तो नहीं, हमारे जितने ऋषि मुनि हुए ये सब के सब साइंस थे। अभी का साइंस देखो, अभी का साइंटिस्ट को देखो, एक साइंटिस्ट आकर के एक फिलोसफी को स्थापन करता है, आप देखिएगा दूसरा साइंटिस्ट आकर के पूरा आंखों में अंगुल दिखा करके
सबके सब गलत स्थापित कर देता है। इसलिए बच्चों का पुस्तक भी साल साल में बदलता है, क्योंकि एक साइंटिस्ट ने एक बात बताया और दूसरा साइंटिस्ट आकर के उसको सारी बात काट दिया। लेकिन हमारे ऋषि मुनियों ने जो जो बात बताया, गीता में जो बात है, भागवत में जो बात है, पुराण में जो बात है, अभी तक उसका कोई एक अक्षर भी बदलता हुआ नहीं दिखता। कारण क्या है? कारण है हमारे ऋषि मुनि लोग कहते प्रेमांजन छोरिता भक्ति विलोचनेना संतः सदैव हृदय सुविलोकय जम श्याम सुंदरम अचिंत गुण स्वरूपम गोविंदम आदि पुरुषम तमहम भजामि। कहते प्रेमांजन छोरिता भक्ति विलोचनेना, जब ये प्रेम रूपी अंजन को द्वारा जब अनर्थ निवृत्त के बाद में जीव के अंदर में जो चार दोष है, भ्रम प्रमाद कर्णपातक और विप्रलिप्सा, कहते जो जड़ जीवों के अंदर में ये जो चार तरह का दोष है, वो दोष से वो अनर्थ निवृत्त के बाद में वो मुक्त हो जाते हैं। इसलिए उनका हृदय जब संपूर्ण शुद्ध सत्व हो जाता है, वो शुद्ध सत्व हृदय में वो भगवान तब प्रेम रूपी अंजन को द्वारा वो दर्शन करते हुए वो जो कुछ बताते हैं वो एकदम परफेक्ट है। इसलिए हमारे ऋषि मुनियों ने जो जो विधान बताया, गुरुदेव कहते वो सबके सब साइंस से है। अभी प्रश्न आता है, हम लोग ये एकादशी व्रत क्यों करते हैं? पंचदशी के बाद में ये एकादशी व्रत क्यों करते हैं? कारण क्या है? तो गुरु जी कह रहे थे, बोले जैसे हम लोग स्कूल जाते हैं, बच्चे लोग स्कूल जाते हैं, अभी जब स्कूल बच्चे जाते हैं सात दिन में एक दिन छुट्टी रहता कि नहीं? संडे को छुट्टी रहता है। बोले छुट्टी क्यों रखते हो बच्चों? सात दिन तक पढ़ेंगे क्यों? सात दिन तक पढ़ेंगे तो खूब पढ़ेंगे। गुरु जी कहते खूब पढ़ेंगे, सात दिन तक पढ़े। बोले नहीं, सात दिन तक बच्चा पढ़ेगा पागल हो जाएगा, इसलिए उसको छह दिन में उसको एक दिन उसको छुट्टी देते हैं, क्योंकि माइंड जब फ्री हो जाए फिर दूसरे दिन से ठीक से पढ़ना शुरू करता है। जैसे हम काम भी करते हैं, काम में संडे को छुट्टी रहता है कि नहीं? जो दुकान करते हैं देखो, यहाँ पर सब मंगलवार को बंद होता है, चार मथुरा में बुधवार को, अभी तो विदेश में अभी दो दिन छुट्टी रहता है, शनिवार और इतवार, कहते ये दो दिन वहां भी छुट्टी रखते हैं। इसलिए जैसे हम छुट्टी रखते हैं, उसी तरह गुरु जी कहते हैं ये शरीर है, ये शरीर एक मशीन है। इसलिए अगर ये मशीन को अगर हर समय हम चलाते रहेंगे, चला दिन भर अगर हम खाते रहेंगे फिर क्या होगा? ये शरीर जो मशीन ये कुछ दिन बाद में फिर खराब हो जाएगी, ये ज्यादा देर फिर चलेगा नहीं। इसलिए ऋषि मुनियों ने 15 दिन के बाद में एक बार उन्होंने ये एकादशी व्रत उन्होंने प्रथा रखी, 15 दिन में एक बार शरीर को विश्राम देनी चाहिए। अभी यह प्रश्न आता है, हम एकादशी का दिन ही क्यों व्रत रखें? और तो किसी दिन भी हम ये शरीर को रेस्ट दे सकते हैं, लेकिन हम एकादशी का दिन ही ये शरीर को हम क्यों रेस्ट देते हैं? उसका कारण बताया, कहते समुद्र में आप लोग देखे होंगे कि हाई टाइड होता है, ये ज्वार भरा समुद्र में होता है। कहते ये जो हाई टाइड समुद्र में, कहते ये चंद्र के साथ उसका संबंध है। होने का नाते आप देखिएगा, एकादशी से लेकर के पूर्णिमा तक समुद्र का पानी उफनता है और बड़ी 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 लहरी आती है। पूर्णिमा को तो आप सोच नहीं सकते, इतना भयंकर लहरिया, पूरी में हमारा घर है वो पूर्णिमा के दिन मना करते हैं समुद्र में उतरना नहीं, क्योंकि इसको ऊपर में चंद्रमा का अफेक्ट पड़ता है। तो उसी तरह कहते हमारा ये जो शरीर है, कहते 5 वस्तु के द्वारा ये शरीर हमारा बना है, खीति आग तेज मरुत और भोग, ये 5 वस्तु के द्वारा ये शरीर हमारा बना है। लेकिन इस 5 चीजों में सबसे ज्यादा इसमें क्या है? बोले सबसे ज्यादा ये शरीर में ये पानी है, पानी करीब करीब 75% में पानी है शरीर में। इसलिए पानी होने का नाते कहते शरीर के ऊपर में ये चंद्रमा का प्रभाव ज्यादा शरीर को पड़ता है। इसलिए
एकादशी का दिन जब विशेष करके हमारे शास्त्र में बंगाल उधर उधर विधवाओं के लिए विशेष करके मना किया है एकादशी का दिन आगे नहीं खाने के लिए, विशेष करके बताए उनको एकादशी व्रत रखनी चाहिए विधवाओं के लिए, पर कारण किया उनके लिए विशेष पूर्वक क्यों बताया, सभी के लिए है ही है उनके लिए विशेष पूर्वक क्यों बताया, बोले कारण है बोले शरीर में रस कब बनेगा, बोले शरीर में रस तभी बनेगा जब हम भोजन करें, तभी ये शरीर में रस बनता है, अगर हम भोजन नहीं करेंगे शरीर में रस नहीं बनेगा, रस नहीं बनेगा तो शरीर में जो काम की उत्तेजना, ये काम की उत्तेजना और उनको सता नहीं सकता है, इसलिए एकादशी का दिन हम अगर अन्न भोजन नहीं करें तो ये काम नहीं सताएगा। और आप अक्सर करके आप भी हॉस्पिटल में देखिएगा वो एकादशी का दिन पूर्णिमा का तक ज्यादा लोग मरते हुए हॉस्पिटल में भरते हुए लोग देखेंगे, स्वाभाविक रूप से ज्यादा आप देखिएगा पूर्णिमा तक ज्यादा लोगों को मरते हुए देखिएगा, जिनको घुटन में दर्द है आप गांठ में दर्द है आप ये चीज लक्ष्य कीजिएगा, वो दर्द एकादशी से थोड़ा ज्यादा शुरू होता है और धीरे धीरे वो दर्द बढ़ता है, पूर्णिमा को सबसे ज्यादा दर्द होता है, क्योंकि ये शरीर में ये अगर हम अन्न खाने पर रस बढ़ता है, रस बढ़ने पर फिर दर्द होता है, इसलिए एकादशी का दिन अगर हम भोजन नहीं करें बात एकदम साधारण चीज को द्वारा अगर भोजन करें तो ये शरीर में फिर तरह तरह का जो बीमारी है तो ये बीमारी हमारे शरीर में साधन नहीं होगा, इसलिए गुरु जी का एक पूरा हमने हरि कथा एक गुरु जी से ही रिपेड किए गुरु जी ने की बात से बताए थे, इसलिए हमारे ऋषि मुनियों ने जो जो विधान दिया है वो सब ने सब साइंस से है, ऐसे नहीं जो कुछ आए बस बोल दिया, ये तो हो गया हमारे शरीर के लिए ये लाभदायी, अभी प्रश्न है अभी भक्ति जगत के लिए क्या लाभ, हम पर भक्ति जगत में हम एकादशी व्रत को क्यों रखते हैं, क्योंकि जो एकादशी मतलब है वो 11 है और जो हमारे इंद्रियां क्योंकि ये 11 इंद्रियां है, क्योंकि 5 कर्म इंद्रिया और 5 ज्ञान इंद्रिया और इनका अधिष्ठान तत्व ये मन है, इसलिए इसको मिल करके 11 से कहते हैं, इसलिए कि 11 है। अभी एकादशी हमारे भक्त विनोद ठाकुर अभी महाराज जी बता रहे थे जो एकादशी व्रत हमारे विशेष करके भारत में कोई सोम व्रत सोमवार का व्रत रखते हैं शंकर जी के लिए, मंगलवार व्रत हनुमान जी के लिए और अलग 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 देवादेवों के लिए वो अलग अलग व्रत को लोग रखते हैं, लेकिन क्योंकि एकादशी व्रत हम रखते हैं कहते एकादशी व्रत हम किसके लिए रखते हैं, कहते ये भगवान का व्रत है, इसलिए भक्ति में ठाकुर कीर्तन में कहते हैं बोले माधव तिथि भक्ति जननी जतनि पालन करी कृष्ण बसती बसती बोली परम आदर माधवती थी, ये भक्ति जनन जो माधवती थी कहते ये भगवान का तिथि कहते ये क्या बोले ये भक्ति का ये जननी है ये भक्त की माँ है, इसलिए एकादशी तिथि ये भगवान का चरण में ये भक्ति को बढ़ाने वाले श्री ये एकादशी तिथि है, कहते एकादशी मतलब 11 है, इसलिए ये 11 इंद्रियों को द्वारा साधारण लोगों का जो धारणा है कहते हम क्या कर रहे हैं बोले उपवास कर रहे हैं, हाँ हमारे भारत में हम उपवास करते हैं, कहते उपवास का जो अर्थ है कहते नहीं खाना पीना उसको उपवास कहते हैं, लेकिन इसलिए रूप गोस्वामी कहते हैं बोले नहीं उपवास का मतलब नहीं खाना पीना को नहीं को उपवास नहीं, ये उपवास एक संस्कृत शब्द है, कहते ये उप मतलब होता है पास में और पास मतलब होता है पास करना, जो पास में पास करना बोले कौन किसको पास में पास करना, तो रूप गोस्वामी कहते हैं बोले उपसमीपे जो वास जीवात्मा परमात्मनो उपवास सब विघ्न उपवास लंघनम, बोले नहीं खाने से ये उपवास नहीं होता है, बोले ना शरीर विशेषणम शरीर को सुखा रखने पर ये उपवास नहीं होता है, बोले फिर बोले उपसमीपे जो वास
बल्कि जीवात्मा परमात्मा को पास में बास रहना ही यही उपवास है। और रूप गोस्वामी दूसरे श्लोक में कहते हैं कि बोले उपा वृतस्य पापेभ्यः जस्तु वा गुणैः उपवास संविग्रह न शरीर विशेषण। फिर शरीर को सुधारने पर उपवास नहीं होता है। बोले उपा वृतस्य पापेभ्यः सारे पाप को छोड़ करके जस्तु वा गुणैः। जब हम भगवान का हरि कीर्तन करते हैं तब ये असली उपवास है। इसलिए एकादशी का मतलब है ये एकादश इंद्रियों को ये भगवत सेवा में लगाना। हाँ, भगवत सेवा। इसलिए एकादशी का दिन नियम है, अगर बढ़िया बढ़िया खाओ, इधर उधर खाओ, उसके लिए पैसा चाहिए, उसके लिए थोड़ी चेष्टा करनी चाहिए। हाँ, सारे समय उसमें चले जाएगा। इसलिए हमारे गुरुवर्ग ने निर्देश दिया तो अनुकल्प करके साधारण रूप में कुछ चीज को ग्रहण करते हुए ज्यादा खाना पीना भोजन में नहीं लगा करके ज्यादा से ज्यादा समय को निकाल करके क्या करो, ये एकादश इंद्रियों को भगवत सेवा में लगा। जैसे अभी महाराज जी बता रहे थे, जैसे श्री अम्बरीश महाराज ने जैसे ये व्रत को जैसे एकादश इंद्रियों को उन्होंने संपूर्ण भगवत सेवा में लगाया। बल्कि से बोले सबई मन कृष्ण पदार बिंदयो, कहते मन को उन्होंने कहाँ लगाई, बोले सबई मन कृष्ण पदार बिंदयो भगवान का चरण की चिंतन है। बोले पाचा शिवई कोंठ गुणानुवर्णने, बोले वाक्य को बोले भगवान की गुण कीर्तन में। बोले करो हरीर मंदिर मार्जन आदिशु, दोनों हाथ को भगवान का हरीर मंदिर मार्जन मार्जन में। और कहते श्रुति च च अच्युत कथा त्रय, कान को भगवत कथा श्रवण में। बोले प्यार को बोले भगवान का मंदिर परिक्रमा में। बोले सीध को भगवान का चरण में। जैसे उन्होंने ये एकादश इंद्रियों को संपूर्ण रूप में उन्होंने भगवत सेवा में लगा दिया। हाँ, इसलिए ये एकादशी मतलब ये एकादश इंद्रियों को संपूर्ण रूप में भगवत भक्ति में भगवत भजन में लगाना ही यही एकादशी। और इसको द्वारा माधव तिथि मतलब भगवान का तिथि इसको द्वारा भगवान प्रसन्न होते हैं। इसलिए श्रीमान चैतन्य महाप्रभु जब जगन्नाथपुरी में रहते थे